ये मैं टाइटैनिक का जैक वाला पोस्ट करना चाहता हूँ, लेकिन हमारे साथ ख़वातीन की कमी है। दिस इज़ करंटली द सिचुएशन ऑफ खैरपुर नाथन शाह। दिस इज़ 18 फीट डीप वाटर और लाइफलाइन सिंध यहाँ पहुँच रही है। यहाँ के लोग हम तक नहीं पहुँच सकते, जिनसे ये सारे गांव, पीछे हाईवे था, सारी चीज़ें। हाँ, ये सांप गुजर रहा था यहाँ से, बहुत बड़ा। ऐसे बहुत सांप है, लेकिन इन सांपों से नहीं डरना। आपने डरना है उन लोगों से जो आपकी ज़िंदगी में सांप बन के बैठे हैं। यार कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग पहुँच सकें। जो है हमारा पेज है लाइफलाइन सिंध, काइंडली donate and contribute as much as you can so that more and more people can be reached and helped out